किसान रोज सुबह कुएं से पानी निकालता था और एक तोते को भी पानी पिलाता था। लेकिन एक दिन किसान को महसूस होता है कि बाल्टी में पानी कम है। किसान सोच में पड़ जाता है और छुप कर देखता है। तोता हर सुबह एक घड़ा लेकर आता है और बाल्टी से थोड़ा पानी भरकर उड़ जाता है। किसान उसका पीछा करता है और देखता है कि तोता एक सूखे पेड़ के पास जाकर वो पानी डालता है। किसान करीब जाकर देखता है तो पेड़ के नीचे छोटे छोटे बीज उगने लगे थे। किसान बिना कुछ कहे मुस्कुराता है। फिर एक दिन तूफान आता है और पेड़ टूट जाता है। तोता रोता है। किसान चुपचाप नया पौधा लगा देता है। फिर भी तोता उदास रहता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।